बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई एम मिसेस मदीहा फारूक, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट केमिस्ट्री एट ड्विनी पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज साहिबा। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, हाउ आर यू? होप यू विल बी फाइन। डियर स्टूडेंट्स, यू आर लर्निंग चैप्टर नंबर 9, केमिकल इक्विलिब्रियम। लेट्स हैव टुडेज लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स। Today's learning objective are law of mass action and derivation of the expression for equilibrium constant for general reaction. At the end of the lecture, you will be able to understand what is law of mass action and how can you derive the expression for equilibrium constant for general reaction. Let's have a look at the previous knowledge. Students, we have already learned about reversible reaction and dynamic equilibrium. Reversible reaction are such reaction in which the reactant react to form products and product react to form the reactants. We have already learned about the dynamic equilibrium also. Then you learn about some macroscopic characteristics of forward and reverse reaction. Then you learn macroscopic characteristics of dynamic equilibrium. Students, क्या आपने पहले कभी कोई law पढ़ा है? Of course, we have learned Newland's law of octaves, Mendeleev's periodic law, Moseley's law in class 9. Today you will learn very interesting law, which is law of mass action. So our today's topic is law of mass action and derivation of the expression for equilibrium constant for general reaction. First of all, let's see what is law of mass action. Students, can you see the picture of these two scientists? These two scientists are Gulberg and Veig. This one is Gulberg and this one is Veig. These two brilliant scientists presented the law of mass action in 1869. Before the understanding of this law, you should know some terminologies. And the first one is rate of reaction. Let's see what is rate of reaction. Rate of reaction means speed of reaction. Speed of reaction means at which speed the reactant will convert into products. You know that whenever a reaction proceeds, the reactant react to form product. And how much time the reactant take to convert into product in unit time is called speed of the reaction. So the speed at which reactant will convert into product is known as the rate of the reaction. The next one is activeness. This is one of the very important terminology used in the law of mass action. Generally, an active mass is considered as the molar concentration. अब जो next आपको मैं example देने लगी हूँ, ये it is just for your understanding. ये जो एग्जाम्पल है ये आपकी बुक के अंदर इंक्लूड नहीं है। दिस इज जस्ट फॉर द अंडरस्टैंडिंग व्हाट इज लॉ ऑफ मास एक्शन। सपोज स्टूडेंट्स दैट यू हैव 10 मैस्टिक्स एंड 5 अमंग देम बर्न। सो दीज 5 मैस्टिक्स व्हिच बर्न विल रिप्रेजेंट द एक्टिव मास, दैट इज द एक्चुअल रिएक्टेंट व्हिच कन्वर्ट इनटू द प्रोडक्ट। एंड यू नो दैट द बर्निंग प्रोसेस विल डिपेंड अपॉन द मैस्टिक्स। As the mastics will increase, the burning process will also increase. It means that the rate of reaction will depend upon the active mass of the reactant. And if there is only one substance involved in the reaction, then the rate at which a substance reacts will directly be proportional to its active mass. But if more than one substances are involved, then rate of reaction will be directly proportional to the product of active masses of reacting substances. So now you can better understand what is active mass. Now let's see the unit of an active mass. The unit of an active mass is mole per cubic decimeter. Now you will be thinking that how can we represent an active mass? So let's see the representation of an active mass. An active mass is expressed as square brackets. We can express the active mass with the help of square brackets.
Now you are able to understand the statement of law of mass action. So next, let's see what is the statement of law of mass action. According to this law, the rate at which a substance reacts is directly proportional to its active mass. So the first one is that the rate at which a substance reacts is directly proportional to its active mass. The rate is directly proportional to its active mass. If active mass will increase, the rate of reaction will also increase. And if active mass will decrease, rate of reaction will also decrease. Now, in this statement, only one substance is involved. But if more than one substance or more than one reactant are involved in a reaction, then we shall take the product of these two reactants, because rate of reaction will depend upon the product of these two reactants. Next one is, the rate of a reaction is directly proportional to the product of the active masses of the reacting substances. सबसे पहले हमने डिस्कस किया रेट ऑफ रिएक्शन ऑफ वन सब्सटेंस, द रेट एट विच अ सब्सटेंस रिएक्ट, वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, उस सब्सटेंस के एक्टिव मास के. अब हम डिस्कस करेंगे रेट ऑफ रिएक्शन के बारे में. तो रेट ऑफ रिएक्शन किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, प्रोडक्ट ऑफ एक्टिव मास ऑफ रिएक्टिंग सब्सटेंसेस, जो सब्सटेंसेस रिएक्ट कर रही हैं उनके एक्टिव मैसेज के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल. Now you are able to understand the definition of law of mass action. Let's take an example of a reversible reaction. Consider a reversible reaction of the type in which A plus B react to form C and D. Here A and B are the reactants and C and D are the products. With the help of double-headed arrow, you can observe that it is a reversible reaction in which reactant react to form products and product react to form reactants. Here this Kf is the proportionality constant. Kf is proportionality constant for forward reaction in which reactant react to form product, and Kr is proportionality constant for reverse reaction in which reactant react to form products. Suppose that concentration of A, concentration of B, concentration of C and concentration of D are the molar concentrations of A, B, C and D. Here A, B, C and D are represented with square brackets indicating we are representing with their active masses. So we shall apply the law of mass action. According to law of mass action, the rate of forward reaction is directly proportional to concentration of A and concentration of B. This is the symbol of proportionality constant. In order to remove the proportionality constant, we need a constant. And for these, we shall use the constant Kf. So rate of forward reaction is equal to Kf concentration of A and concentration of B. Here we derive the expression for forward reaction. Similarly, we shall derive for the reverse reaction. So rate of reverse reaction is directly proportional to concentration of C and concentration of D. In order to remove the proportionality constant, we need a proportionality symbol, we need a constant which is Kr. So rate of reverse reaction is equal to Kr concentration of C and concentration of D. And you already know that Kf and Kr are the proportionality constant called specific rate constant of the forward and reverse reaction respectively. Now let's see what happens when an equilibrium is achieved. So at equilibrium, you know that the rate of forward reaction is equal to rate of the reverse reaction. Rate of forward or reverse reaction ki derivation humne pehle se nikal li hui hai. Rate of forward reaction kiske equal tha? Kf concentration of A and concentration B. And rate of reverse reaction humne pehle se nikal liya hua, kiske equal tha? Kr concentration of C and concentration of D. Now we shall rearrange this equation. और रीअरेंज कैसे करेंगे कि इसमें जो कांस्टेंट है उनको एक साइड पे ले जाएंगे ऑन लेफ्ट साइड, और जो वेरिएबल्स हैं ए बी सी डी उनको हम अदर साइड ऑफ द इक्वेशन ले जाएंगे विच इज द राइट हैंड साइड. सो पहले हम लेके जाते हैं ये जो हमारे कांस्टेंट है के एफ डिवाइडेड बाय के आर, किसके इक्वल हो जाएगा, कंसंट्रेशन ऑफ सी कंसंट्रेशन ऑफ डी डिवाइडेड बाय कंसंट्रेशन ऑफ ए एंड कंसंट्रेशन ऑफ बी. अब जब हमने यहाँ पे अरेंज करना, यू हैव टू कीप वन थिंग इन योर माइंड एंड दैट इज द
प्रोडक्ट आर रिटन एज न्यूमरेटर एंड रिएक्टेंट एज डिनोमिनेटर. जो प्रोडक्ट्स हैं उसको आपने ऊपर लिखना है और जो रिएक्टेंट्स हैं उनको आपने नीचे लिखना है. नाउ के एफ ओवर के आर इज इक्वल टू के सी. ये जो रेशियो है के एफ ओवर के आर की, ये किसकी इक्वल होती है? ये के सी की इक्वल होती है, विच इज ऑल्सो नोन एज अ इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट. तो के एफ ओवर के आर की जगह हम लगा देंगे के सी. के सी इक्वल होगा के एफ ओवर के आर. सो के सी इज कॉल्ड इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट एंड इट इज रिप्रेजेंटेड एज के सी इज इक्वल टू कंसेंट्रेशन ऑफ सी, कंसेंट्रेशन ऑफ डी डिवाइडेड बाय कंसेंट्रेशन ऑफ ए एंड कंसेंट्रेशन ऑफ बी. सो दिस इज द एक्सप्रेशन फॉर द इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट. हम किसी भी रिएक्शन के लिए इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट की वैल्यू निकाल सकते हैं. और कैसे निकालेंगे? उसी तरह से सेम प्रोसेस, आप एक रिवर्सिबल रिएक्शन लिखोगे, उसके बाद लॉ ऑफ मास एक्शन अप्लाई करोगे, फॉरवर्ड रिएक्शन रेट ऑफ रिवर्स रिएक्शन निकालेंगे और उसके बाद इक्विलिब्रियम पे रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन और रिवर्स रिएक्शन इक्वल हो जाएंगे और फिर हम यहाँ से के सी की वैल्यू ड्राइव कर लेंगे. लॉ ऑफ मास एक्शन डिस्क्राइब द रिलेशनशिप बिटवीन एक्टिव मैसेज ऑफ द रिएक्टेंट्स एंड द रेट ऑफ द रिएक्शन. सो अगर हमें लॉ ऑफ मास एक्शन पता है तो हम लॉ ऑफ मास एक्शन को यूज करके रिलेशनशिप बता सकते हैं एक्टिव मैसेज ऑफ रिएक्टेंट एंड द रेट ऑफ रिएक्शन के बारे में. नाउ लेट्स सी द डेरिवेशन ऑफ द एक्सप्रेशन फॉर इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट फॉर जनरल रिएक्शन. नाउ वी शैल टेक अ जनरल रिएक्शन और उसके लिए हम ड्राइव करेंगे इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट की वैल्यू. लेट अस अप्लाई द लॉ ऑफ मास एक्शन फॉर अ जनरल रिएक्शन. दिस इज अ जनरल रिएक्शन इन विच ए मोल्स ऑफ ए रिएक्ट विद बी मोल्स ऑफ बी एंड फॉर्म सी मोल्स ऑफ सी एंड डी मोल्स ऑफ डी. हियर स्मॉल ए with capital A and small b with capital B and small c and small d. These are indicating the number of moles or coefficients. Small a and small b are the number of moles and coefficients of reactant and small c and small d are the number of moles or coefficients of products. Now that this reaction consists of two reactions, forward and reverse reaction. Now let's see the statement. According to this law, the rate of a chemical reaction is directly proportional to the product of molar concentration of its reactant raised to power equal to their number of moles in a balanced chemical equation. अब हम दोबारा अपनी बैलेंस केमिकल इक्वेशन देखते हैं. ये जो एक रिवर्सिबल रिएक्शन और बैलेंस केमिकल इक्वेशन है, इसके अंदर ये जो नंबर ऑफ मोल्स हैं, ये वाले जो ए और बी नंबर ऑफ मोल्स हैं, जब हम इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का एक्सप्रेशन निकालेंगे तो ये जो नंबर ऑफ मोल्स हैं दे विल बी कन्वर्टेड और इनटू देयर पावर्स, दे विल बी रेज्ड एज देयर पावर्स. अभी नेक्स्ट हम एग्जाम्पल करेंगे उसको, आपको उसकी अच्छी ज्यादा बेहतर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी. लेट अस फर्स्ट डिस्कस द फॉरवर्ड रिएक्शन. ए एंड बी आर द रिएक्टेंट्स वेयर स्मॉल ए एंड स्मॉल बी आर देयर नंबर ऑफ मोल्स. द रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ मास एक्शन इज, रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू कंसेंट्रेशन ऑफ ए रेज टू पावर ए एंड कंसेंट्रेशन ऑफ बी रेज टू पावर बी. ये जैसे आपको मैंने पहले बताया था, हमारे जो हमने लिखी थी इक्वेशन लिखी थी उसमें स्मॉल ए नंबर ऑफ मोल्स या कॉफिशियंट्स था. तो जब हम इसको अप्लाई करेंगे अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ मास एक्शन तो नंबर ऑफ मोल्स या कॉफिशियंट्स दे विल बी रेज एज देयर पावर्स. सिमिलरली रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू कंसेंट्रेशन ऑफ ए रेज टू पावर ए एंड कंसेंट्रेशन ऑफ बी रेज टू पावर बी. प्रोपोर्शनैलिटी सिंबल को खत्म करने के लिए हमें कॉन्स्टेंट की जरूरत है, तो कॉन्स्टेंट यूज करेंगे के एफ फॉर फॉरवर्ड रिएक्शन. So RF is equal to KF concentration of A raised to power A and concentration of B raised to power B. इसी तरह से जैसे हमने forward reaction के लिए निकाला है, इसी तरह से हम apply करेंगे for the reverse reaction. ये आपको पता है K is the rate constant for reverse reaction. We know that at equilibrium state, the rates of both the reactions are equal. The rate of forward reaction is equal to rate of reverse reaction. RF is equal to RR. RF is indicating rate of forward reaction and capital R small r is indicating the rate of reverse reaction. And putting the values of RF and RR, RF की value हमने पहले से derive कर ली है. KF is equal to
कंसंट्रेशन ऑफ ए रेज टू पावर ए एंड कंसंट्रेशन ऑफ बी रेज टू पावर बी, और हमने आर आर रिवर्स रिएक्शन का भी फाइंड आउट कर लिया हुआ है रेट. के आर इज इक्वल टू कंसंट्रेशन ऑफ सी रेज टू पावर सी एंड कंसंट्रेशन ऑफ डी रेज टू पावर डी. बाय टेकिंग द कॉन्स्टेंट ऑन वन साइड एंड वेरिएबल्स ऑन द अदर साइड ऑफ द इक्वेशन द अबव इक्वेशन बिकम्स, कैसे बन जाएंगी, कॉन्स्टेंट को एक साइड पे ले जाएंगे, के एफ ओवर के आर इज इक्वल टू जो वेरिएबल्स हैं उनको अदर साइड पे, कंसंट्रेशन ऑफ सी रेज टू पावर सी, कंसंट्रेशन ऑफ डी रेज टू पावर डी एंड कंसंट्रेशन ऑफ ए रेज टू पावर ए, कंसंट्रेशन ऑफ बी रेज टू पावर बी. अब इसको भी इसी तरह से अरेंज करना है, प्रोडक्ट एज न्यूमिरेटर एंड रिएक्टेंट एज द डिनोमिनेटर. के एफ ओवर के आर इज इक्वल टू के सी, तो के एफ ओवर के आर की जगह के सी पुट कर देंगे, इज इक्वल टू कंसंट्रेशन ऑफ सी रेज टू पावर सी, कंसंट्रेशन ऑफ डी रेज टू पावर डी डिवाइडेड बाय कंसंट्रेशन ऑफ ए रेज टू पावर ए एंड कंसंट्रेशन ऑफ बी रेज टू पावर डी बी. सो दिस इज द इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट एक्सप्रेशन फॉर अ जनरल रिएक्शन. Now you are able to derive the equilibrium constant expression for a general reaction. And you know that Kc is equal to Kf over Kr. And this is known as the equilibrium constant. Kc is known as the equilibrium constant. This expression is for chemical equilibrium constant and all the reversible reaction can be expressed in this form. अगर हमारे पास कोई भी रिवर्सिबल रिएक्शन नहीं है तो उसके लिए हम इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का एक्सप्रेशन निकाल सकते हैं. और कैसे निकालेंगे, बाय यूजिंग द सेम प्रोसेस. नाउ फॉर योर प्रैक्टिस देयर इज एन एग्जांपल व्हेन नाइट्रोजन रिएक्ट्स विद ऑक्सीजन टू फॉर्म नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड द रिवर्सिबल रिएक्शन इज एज फॉलोज. दिस इज द रिवर्सिबल रिएक्शन बिटवीन नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन. The nitrogen and oxygen, these are the reactants. They react to form nitrogen monoxides. Here, two moles of nitrogen monoxides are formed. Let's apply the law of mass action and derive the expression for rate of forward reaction and rate of reverse reaction. The rate of forward reaction, kiske equal hoga, is equal to Kf, concentration of nitrogen and concentration of oxygen. और नेक्स्ट हम निकालेंगे रेट ऑफ रिवर्स रिएक्शन, किसके इक्वल होगा, आर आर विल बी इक्वल टू के आर कंसंट्रेशन ऑफ नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड. अब यहाँ नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड के टू मोल्स प्रोड्यूस हुए थे, तो जो नंबर ऑफ मोल्स हैं दे विल बी रेज टू एज देयर पावर्स. सो नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड का स्केयर आ जाएगा. अब हम इक्विलिब्रियम कांस्टेंट एक्सप्रेशन ड्राइव करेंगे. द इक्विलिब्रियम कांस्टेंट एक्सप्रेशन फॉर दिस रिएक्शन इज Kc इज इक्वल टू नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड का स्केयर डिवाइडेड बाय कंसंट्रेशन ऑफ नाइट्रोजन एंड कंसंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन. Kc का एक्सप्रेशन हम वैसे ही लिखेंगे, प्रोडक्ट्स एज अ न्यूमिरेटर एंड रिएक्टेंट एज अ डिनोमिनेटर. और Kc के एक्सप्रेशन में अगेन जैसे आपको बताया, क्योंकि टू नंबर ऑफ मोल नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड के थे, दे विल बी रेज एज देयर पावर्स. सो दिस इज द इक्विलिब्रियम कांस्टेंट एक्सप्रेशन for the reaction between nitrogen and oxygen to form nitrogen monoxide. Now there is another example for your practice. For the reaction of nitrogen with hydrogen to form ammonia, the balanced chemical equation is nitrogen react with 3 moles of hydrogen to form ammonia. From the balanced chemical equation, you can see that 1 mole of nitrogen react with 3 moles of hydrogen to form 2 moles of ammonia. Now we shall apply the law of mass action and derive the rate of forward reaction. The rate of forward reaction Rf is equal to Kf, molar concentration of nitrogen and molar concentration of hydrogen ka cube hum lenge. Kyunki yahan pe 3 moles utilize ho raha hai hydrogen ke, to hydrogen ke saath cube aayega. इसी तरह से रेट ऑफ रिवर्स रिएक्शन फाइंड आउट करेंगे. आर आर रेट ऑफ रिवर्स रिएक्शन को इंडिकेट करता है, इट इज इक्वल टू के आर मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ नाइट्रोजन का स्केल. अब स्केल यहाँ पे क्यों आया, क्योंकि यहाँ पे अमोनिया के 2 मोल्स यूटिलाइज हुए हैं. तो आपको जैसे पता है कि जो नंबर ऑफ मोल्स हैं दे आर रेज एज द पावर्स, तो अमोनिया का स्केल आ जाएगा यहाँ पे. नाउ ड्राइव द इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट एक्सप्रेशन फॉर दिस रिएक्शन. Kc is equal to NH3 ammonia square.
डिवाइडेड बाय मोलर कंसंट्रेशन ऑफ नाइट्रोजन एंड मोलर कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोजन का क्यूब। इसको उसी तरह से अरेंज करना है, प्रोडक्ट एज न्यूमरेटर, अमोनिया वॉज द प्रोडक्ट एंड द रिएक्टेंट नाइट्रोजन एंड हाइड्रोजन वॉज रिएक्टेंट एज डिनोमिनेटर। प्रोडक्ट्स को ऊपर लिखना है आपने और रिएक्टेंट को नीचे लिखना है। सो दिस इज द केस योर इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट एक्सप्रेशन फॉर अ रिएक्शन बिटवीन नाइट्रोजन एंड हाइड्रोजन टू फॉर्म अमोनिया। नाउ लेट्स हैव अ रिकैपिटुलेशन ऑफ द होल लेक्चर। फर्स्ट ऑफ ऑल यू लर्न अबाउट लॉ ऑफ मास एक्शन। नाउ यू आर बेटर एबल टू अंडरस्टैंड व्हाट इज लॉ ऑफ मास एक्शन। अकॉर्डिंग टू दिस लॉ द रेट एट विच अ सब्सटेंस रिएक्ट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू इट्स एक्टिव मास। अगर एक सब्सटेंस रिएक्ट करता है तो उसका रेट किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, उस सब्सटेंस के एक्टिव मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। एंड द नेक्स्ट इज द रेट ऑफ अ रिएक्शन। रेट ऑफ अ रिएक्शन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, रेट ऑफ अ रिएक्शन किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, टू द प्रोडक्ट ऑफ द एक्टिव मैसेज ऑफ द रिएक्टिंग सब्सटेंस। जो सब्सटेंस जो रिएक्टेंट रिएक्ट कर रही है उनके एक्टिव मैसेज का प्रोडक्ट लेंगे उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा रेट ऑफ रिएक्शन। नेक्स्ट यू लर्न एन एग्जाम्पल ऑफ अ रिवर्सिबल रिएक्शन ऑफ द टाइप इन विच ए रिएक्ट्स विद बी टू फॉर्म सी एंड डी। ए एंड बी वर द रिएक्टेंट एंड सी एंड डी आर द प्रोडक्ट्स। के एफ एंड के आर प्रोपोर्शनलिटी कॉन्स्टेंट। देन यू ड्राइव द रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ ए एंड मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ बी। प्रोपोर्शनलिटी सिंबल को खत्म करने के लिए हमने कॉन्स्टेंट यूज किया था जो कि था के एफ। सो के एफ इज इक्वल टू मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ ए एंड मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ बी। रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन ड्राइव किया और इसी तरह से हम रेट ऑफ रिवर्स रिएक्शन फाइंड आउट किया था। रेट ऑफ रिवर्स रिएक्शन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ सी एंड मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ डी। प्रोपोर्शनलिटी सिंबल को खत्म करने के लिए कॉन्स्टेंट कौन सा लगाया, कॉन्स्टेंट जो यूज करते हैं वो है के आर। के आर इज इक्वल टू मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ सी एंड मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ डी। वे के एफ एंड के आर प्रोपोर्शनलिटी कॉन्स्टेंट और इन्हें स्पेसिफिक रेट कॉन्स्टेंट भी कहते हैं फॉर फॉरवर्ड एंड रिवर्स रिएक्शन। एट इक्विलिब्रियम स्टेट पे रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन आपको पहले से पता है किसके इक्वल होते हैं, रेट ऑफ रिवर्स रिएक्शन के इक्वल होता है। रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन हमने पहले से निकाल लिया है, के एफ मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ ए एंड मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ बी। एंड रेट ऑफ रिवर्स रिएक्शन किसके इक्वल था, के आर मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ सी एंड मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ डी। अब ये अरेंज किया है इक्वेशन को बाय कीपिंग द कॉन्स्टेंट ऑन वन साइड एंड वेरिएबल ऑन द अदर साइड। देन के एफ ओवर के आर इक्वल के सी के, तो के एफ ओवर के आर की जगह हम इसकी वैल्यू पुट कर देंगे विच इज इक्वल टू के सी। के सी इज कॉल्ड द इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट एंड इट इज रिप्रेजेंटेड एज के सी इज इक्वल टू मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ सी एंड मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ डी डिवाइडेड बाय मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ ए एंड मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ बी। सो वी ड्राइव द इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट एक्सप्रेशन फॉर द रिएक्शन। Law of mass action describes the relationship between active masses of the reactant and the rate of reaction. Then you learn about the derivation of the expression for equilibrium constant for general reaction. एक general reaction के लिए आपने equilibrium constant expression derive किया था. General reaction था A moles of A react with B moles of B to produce C moles of C and D moles of D. Small a, small b indicate the number of moles or coefficient. इसके लिए भी रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन ड्राइव करेंगे। रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ ए रेज टू पावर ए एंड मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ बी रेज टू पावर बी। और प्रोपोर्शनलिटी सिंबल को खत्म किया, उसके लिए कांस्टेंट लगाया, आर एफ इज इक्वल टू के एफ मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ ए रेज टू पावर ए एंड मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ बी रेज टू पावर बी। We know that at equilibrium state, the rate of both the reactions are equal. Rate of forward reaction is equal to rate of reverse reaction. Such as apply करेंगे आर एफ इंडिकेट द रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन एंड कैपिटल आर स्मॉल आर इंडिकेट द रेट ऑफ रिवर्स रिएक्शन। नाउ वी शैल पुट द वैल्यूज ऑफ आर एफ एंड आर आर। इन दोनों की वैल्यू जो हमने पहले ड्राइव कर ली है वो पुट करेंगे। के एफ इज इक्वल टू मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ ए रेज टू पावर ए एंड मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ बी रेज टू पावर बी। और के आर मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ सी रेज टू पावर सी मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ डी रेज टू पावर डी। अब हम इस इक्वेशन को रीअरेंज करेंगे। कैसे रीअरेंज करेंगे, कॉन्स्टेंट्स को एक साइड पे ऑन वन साइड एंड द वेरिएबल ऑन द अदर साइड ऑफ द इक्वेशन। देन द अबव इक्वेशन बिकम्स एस के एफ ओवर के आर इज इक्वल टू मोलर कंसेंट्रेशन ऑफ सी रेज टू पावर सी
molar concentration of D raised to power D divided by molar concentration of A raised to power A and molar concentration of B raised to power P. Kf over Kr is equal to Kc, equilibrium constant के equal होता है, तो हम Kf over Kr की जगह put कर देंगे Kc. And Kc is called equilibrium constant. So this expression is for chemical equilibrium constant and all the reversible reaction can be expressed in this form. जितने भी reversible reaction है उसका हम equilibrium constant expression निकाल सकते हैं. Now there is an assignment for you. Question number one is define the law of mass action. आपने law of mass action की definition बता दी है. Next is how the active mass represented. Active mass को हम कैसे represent करते हैं ये बताना है. Question number three is very interesting. Point out the coefficients of each in the following hypothetical reaction. There are three reactions और इसमें आपने coefficients बताने हैं कौन कौन से हैं. First reaction is 2 moles of A react with 3 moles of B to form 4 moles of C and 2 moles of D. इस पे आपने coefficients point out करने हैं कि कौन से हैं. Next is 4 moles of X react to form 2 moles of Y and 3 moles of Z. And third one is 2 moles of M react with 4 moles of N to form 5 moles of O. इन तीनों इक्वेशन में आपने कॉफिशियंट्स बताने हैं कौन कौन से. द नेक्स्ट इज राइट द इक्विलिब्रियम कांस्टेंट एक्सप्रेशन फॉर द फॉलोइंग रिएक्शन. इक्विलिब्रियम कांस्टेंट या जो केसी एक्सप्रेशन हमने ड्राइव किया था जनरल इक्वेशन के लिए अब आपने वो ड्राइव करना है. फर्स्ट इक्वेशन इज 2 मोल्स ऑफ नाइट्रोजन डाइऑक्साइड रिएक्ट टू फॉर्म डाई नाइट्रोजन टेट्राऑक्साइड. सेकेंड इज फॉस्फोरस ट्राइक्लोराइड रिएक्ट विद क्लोरीन टू फॉर्म फॉस्फोरस पेंटाक्लोराइड. थर्ड इज 2 मोल्स ऑफ सल्फर डाइऑक्साइड रिएक्ट विद ऑक्सीजन टू फॉर्म 2 मोल्स ऑफ सल्फर ट्राइऑक्साइड. इन तीनों इक्वेशंस के लिए आपने केसी का एक्सप्रेशन ड्राइव कर. होप नाउ यू आर एबल टू ड्राइव द एक्सप्रेशन ऑफ इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट वेरी इजी. सो इट वॉज ऑल अबाउट टूडेज लेक्चर. थैंक्स अ लॉट एंड हैव अ वेरी गुड डे.